50 रिटर्न दो ऐसी है भाई, सब ऐसे बोल रहा है। जय 100 पूरी, 100 पूरी, दही पूरी। सेव पूरी नहीं लेगा मोबाइल मैंने 3 सेव पूरी 2 पार्सल बोला कि मना सेव पूरी रखनी है इकड़ी। 3 सेव पूरी 2 पार्सल कभी डालेंगे जब भी तू देखेगा जब भी तू देखेगा देखना तो आपको आपका नंबर तो आपको भेजेंगे लिंक भेजेंगे। हाँ एक ही आई हाँ लो दही चल सही होगा गाने का काही पण नाही काय करणार की खाबे देकडे क्या चॅनल न होज नाही ये भैया क्या बना रहे हो? ये दही पूरी। आई केन दही पूरी आधी जमला देऊ दही वाला मुद्दा भी करते हैं। चार रुपये बोला 5 लगा 4 रुपये बोला हो जाए तो नहीं सुनता हूँ तो जब हमारे की गाड़ियाँ लग रहा था वो पार्सल घेना ही था छोटा पार्सल इसमें सेव डालो खाते के अंदर सेव डालो
वहाँ से ले लो। तेल खाने के आपको अंदर 5 रिटर्न दो। दही पुढे देवपुढे चकडी सेव पुढे इसमें एक वस्तु एक पच्चीस चमची बीच में जो मोटी चमची डब्बा चटनी पर मीठा हाँ इनके खपेला बहन पड़े के बताएंगे काका तो जान दे काका सामने जरा मध्य पूरी बंदे लो है मीठा चटनी मारो। 5 रुपये दे देंगे अरे भाई बराबर है बराबर 50 रिटर्न दो। सब ऐसी है भाई सब ऐसी बोलता है जय 100 पूरी 100 पूरी दही पूरी यूट्यूब में डालो और ये सेव पूरी भी लेगा मोबाइल मैंने 3 सेव पूरी 2 पार्सल अंकल बोला जरा बनाना ठीक सेव पूरी रखनी है
फ्रेश है पूरी गोभी कभी कभी डालेंगे जब भी तू देखेगा जब भी तू देखेगा देखना तो कौन आपको आपका नंबर तो आपको भेजेंगे लिंक भेजेंगे हाँ एक ही हाँ लो दही पूरी चल सही होगा गाने का काही पण नाही पार्सल घेणे छोटा बाल्टी इसमें सेव डालो खाते के अंदर वहाँ से ले लो तेल खाने के आपको अंदर 5 रिटर्न दो काय का तितके खाबे लागला गॅस चॅनल होत नाही ये भैया क्या बना रहे हो हे दही पुडी आहे का नाही दही पुडी दही वाला बोलते भी करते पान लगा 4 रुपये बोला हो जाएगा और नहीं सर कम तो 10 मिनट में आता है हमारे के गड़िया लग रहा था वो